साउंड इफेक्ट। खाने में नमक की तरह होता है, कम हो फिर भी प्रॉब्लम, अगर ज़्यादा हो फिर भी प्रॉब्लम, मगर वो कुछ यूनिक हो और खासकर फ्री हो तो क्या प्रॉब्लम। साउंड इफेक्ट क्या है? किसका? बुक का। साउंड इफेक्ट तो आपको मिल जाएंगे, लेकिन आपको उसको यूनिक वे में कैसे यूज़ करने का है। वीडियोस के अंदर साउंड इफेक्ट हम कैसे यूज़ कर सकते हैं? सिंपल है, आप अपनी जब वीडियो शूट करते हो उसके अंदर बी रोल शूट करो। अभी बी रोल के अंदर साउंड इफेक्ट का क्या लेना देना? बहुत लेना देना है। जब बी रोल शूट करते हो कोई चीज़ का, उसके पीछे उस चीज़ का साउंड इफेक्ट यूज़ करो। जैसे कि होम थिएटर का यहाँ पे मैं वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ, बहुत अच्छा साउंड आ रहा है। इसको बोलते हैं यूनिक वे में कुछ साउंड इफेक्ट यूज़ करना बी रोल्स के पीछे। जो वीडियोस के अंदर ऑडियंस के साथ आप एक हुक क्रिएट कर सकते हो। ऑडियंस ध्यान से देखेगी उसको कि भाई चल क्या रहा है। अभी एक मूवी आई थी क्रिस्टोफर नोलन की, ओपनहाइमर, उसका ट्रेलर आप ध्यान से देखना। This is a national emergency. Detonator charged. उस मूवी ने बहुत अच्छा साउंड इफेक्ट डिज़ाइन किया है अपने तरीके से। बहुत अच्छे तरीके से साउंड इफेक्ट को आप डिज़ाइन भी कर सकते हो, और साउंड इफेक्ट आपको मिल सकता है फ्री ऑफ कोर्स अपने घर के अंदर, अपने रूम के अंदर। ऐसे ही हुक क्रिएट कर सकते हो अपने ऑडियंस का। आपके घर के अंदर ही, आपके रूम के अंदर ही साउंड इफेक्ट अपने हिसाब से डिजाइन कर सकते हो, उसको महसूस कर सकते हो, और अपने वीडियोस के अंदर बी रोल्स के पीछे उसको इस्तेमाल कर सकते हो अपनी यूनिक वे में। जब प्रीमियम प्रो में आप एडिट करने बैठो तब उसको स्लो करो, उसको फास्ट करो, अपने हिसाब से उसको डिजाइन भी कर सकते हो, लेकिन उसके साथ आपको एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा। ठीक है, लो फास्ट, हाई बीम, लो बीम, और एक तरीका है आपको बी रोल शूट नहीं करने का है, लेकिन फिर भी आपको साउंड इफेक्ट अपने वीडियोस के अंदर शूट करने हैं। ठीक है, यूज़ करने हैं, मतलब एक तरीका है टेक्स्ट मैसेज। हाँ, इसके अंदर भी आप आराम से यूज़ कर सकते हो साउंड इफेक्ट। पेपर का, ग्लिच का, स्लो मोशन ग्लिच का, ये सब साउंड इफेक्ट ही है। यूनिक वे में उसको यूज़ करो, जैसे कि लेदर को खींचना और लाइट का जलना, ये सब साउंड इफेक्ट डार्क आते हैं। ठीक है, जैसा आपकी थीम है वीडियो की, उसके हिसाब से आप बी रोल शूट करो। उसके हिसाब से आप सोचो कि मेरा साउंड इफेक्ट मेरे लिए कौन सा सही रहेगा, और उसके लिए बी रोल में शूट होता है कि नहीं होता, वो चीज़ ध्यान से शूट करो और वो चीज़ समझो अपने हिसाब से। ऐसा हो तो ट्रेलर बहुत सारे देख सकते हो। यूट्यूब चैनल यहाँ पे मैं 2-3 आपको सजेस्ट करूँगा। एक एनीथिंग है, एनीथिंग अपने साउंड का बहुत अच्छी तरीके से ध्यान रखने का है। हाँ, लेकिन उसको फ्री में कहाँ से डाउनलोड करें? कहाँ से हमको साउंड इफेक्ट अच्छे मिलेंगे और यूनिक वे में मिलेंगे? आपके मोबाइल के अंदर वो एप्लीकेशन है जिसका नाम है यूट्यूब सर्च। यूट्यूब लाइब्रेरी इतनी बड़ी है, जो आपको किसी भी चीज़ का साउंड इफेक्ट चाहिए, किसी भी चीज़ का, आपको फ्री ऑफ कोर्स दे देगा। वो अपने वीडियोज़ के अंदर बी रोल्स के पीछे यूज़ कर सकते हो। ऐसे भी ज़रूरी नहीं है कि सबको साउंड इफेक्ट आपके वीडियो का अच्छा ही लगे। मेरी बंदी अच्छी है, लेकिन मेरे फ्रेंड की बंदी मेरे से अच्छी है।